है फ्रेंड्स, ये एक हियरिंग टेस्ट है और इसके लिए ईयरफोन्स या हेडफोन्स रिकमेंडेड है। हमारा ह्यूमन ऑडियो स्पेक्ट्रम 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक जाता है। मतलब हम 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की सभी फ्रीक्वेंसी के साउंड सुन सकते हैं। और अभी एक ऑडियो फाइल प्ले होगी जो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक जाएगी, तो सीट टाइट करके बैठ जाना। पर जो लोग ज्यादा म्यूजिक सुनते हैं या फिर बहुत लाउड एनवायरनमेंट में रहते हैं, हो सकता है कि हियरिंग लॉस की वजह से उन्हें 15,000 हर्ट्ज के बाद कुछ भी सुनाई ना दे। और जनरली जैसे हमारी एज बढ़ती है वैसे हियरिंग लॉस यानी हायर फ्रीक्वेंसी के साउंड हमें नहीं सुनाई देते। तो पूरी ऑडियो फाइल सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि किस फ्रीक्वेंसी के बाद आपको सुनाई देना बंद हो गया। और लास्ट में एक इम्पोर्टेंट नोट, आप ऑडियो लेवल एडजस्ट कर सकते हो पहले से ही, ज़रूरी नहीं कि 100% ही होना चाहिए।